आज तो तेरा बाल कटा के रखूंगा। या या तू मेरे पर गुस्सा हो रहा है? तू क्या समझती है कि आज तुझे नहीं छोड़ूंगा? तू मेरे को नजर क्यों रखता है? तेरे तो आज नहीं छोड़ूंगा। तू तू आज नहीं बचेगा। तू गया रे। ये मेरा माफ कर दे। आज इसको बताता हूँ इसका औकात क्या है, मेरे औकात क्या है। आज इसको नहीं छोड़ेगा। धर, पकड़ रहे, पकड़ जल्दी से पकड़। आज इसको कटा के रखेंगे।